सभी भाई बहनों को नमस्कार। नया साल बहुत मुबारक हो आपको। आज का हमारा वीडियो का विषय है खर्राटे। बहुत लोग परेशान हैं, हर घर में समस्या खर्राटे की। अब आप ये सोचो खर्राटे आते क्यों हैं। पहला क्वेश्चन अपने आप से करो भी खर्राटे आते क्यों हैं। जब भी हमारी श्वास नली में कोई रुकावट आएगी तो खर्राटे आएंगे। ठीक है, जैसे पानी का पाइप है, आप उसको आगे से दबा दो, खर्र खर्र की आवाज़ करने लग जाएगा, वैसे ही खर्राटे हैं। और जब हम तकिया लगा के सोते हैं तो हमारी गर्दन ऐसे हो जाती है, उससे हमारी श्वास नली दब जाती है, जिससे पूरा सांस अंदर नहीं जाता और खर्र खर्र की आवाज़ आती है। ये खर्राटे होते हैं। एक तो आप तकिया हटा दीजिए, 50% तो उसी से आराम हो जाएगा। दूसरा, हम आपको और तरीके बताते हैं। जैसे एक गिलास पानी लीजिए, उसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा ऐसे घिस लीजिए, उसको डाल दीजिए, उसकी चाय गर्म करके उबाल के छान के पीजिए। वो भी हमारे जो श्वसन तंत्र में मुकस वगैरह कुछ जमा हुआ है उसको क्लियर कर देगा, तो आपके खर्राटे आने की समस्या बंद हो जाएगी। अब हम आपको योगा से बताते हैं कैसे आप खर्राटों का इलाज कर सकते हैं। योगा में सबसे पहले आप उज्जयी प्राणायाम कर सकते हैं, भ्रामरी कर सकते हैं, सिंहासन कर सकते हैं। ये सब खर्राटों के लिए है। खर्राटे क्या है कि हमारी जो जीभ होती है, जीभ अगर थोड़ी सी किसी की मोटी हो जाए तो वो श्वसन नली को दबा देती है, उससे भी खर्राटे आते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ, आप ये आसन कीजिए, प्राणायाम। पहला है भ्रामरी। ये उंगली ऐसे किए, ये जो कान के ढक्कन है ना, इनको कान के अंदर उंगली नहीं करनी, कान के ऊपर ऐसे बंद करना है और भंवरे की तरह आवाज करनी है। सांस लेके देखिए कैसे करना है। इसमें उंगली ऐसे भी लगा सकते हैं, ऐसे भी लगा सकते हैं, ऐसे भी लगा सकते हैं। इसके बाद करना है उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम क्या करता है कि हमें सांस को खींचना, गले को संकुचित करके। ठीक है, वो जो ऑक्सीजन जाएगी वो सारी श्वसन तंत्र से टकरा के जाएगी, तो उससे श्वास नली साफ हो जाएगी। देखिए कैसे करना है। सांस को बाहर छोड़ दीजिए, सांस लेनी है तो गले को खींच के लेनी है। जो ऐसे नहीं कर सकते वो छोटे छोटे सांस खींचे, ऐसे भी कर सकते हैं। इसके बाद सिंहासन, ऐसे बैठ जाइए, दोनों हाथ ऐसे रख लिए। ठीक है, जीभ निकाल के ये भी हमारी श्वास नली को खोलता है। इसके बाद शाम को हल्दी का दूध पीजिए, उससे भी श्वसन नली खुलती है। और प्राणायाम कीजिए, आपका सही हो जाएगा, खर्राटे बंद हो जाएंगे। आज के लिए इतना ही। हनुमान जी की कृपा आप पे बनी रहे। जय श्री राम।